गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, दिस इज मोनिका योर बायोलॉजी टीचर. हाउ आर यू ऑल? आई होप ऑल ऑफ यू आर फाइन एट योर होम एंजॉइंग योर हॉलीडेज. सो टुडे वी विल स्टडी बायोलॉजी. वी हैव डन टिल फंक्शंस ऑफ प्लाज्मा मेम्ब्रेन. यस, ओके. वी हैव डन द functions of plasma membrane, that how it helps in the transport of molecules and how it helps in cell growth and cell division. Okay, now today we will study about the types of transport. So students, we will start with types of transport. Okay, so this types of transport, it is of two types. The first one is passive and the second is active. Okay, passive means there is no use of energy while transport. Energy ka koi bhi use nahi hota jab molecules transfer hote from in and out of the cell. In active transport, there is use of energy. Okay, when the energy is being utilized for the transport of molecules, it is called as active transport. Okay, understood? There are two types of transport, passive transport and active transport. What is passive transport? When the molecules transfer across the membrane, and when there is no use of energy, it is called as passive transport. Active transport means when the molecules are transferred and the energy is being used. It is called as active transport. Okay, understood till here? Now, one more thing is here, that in passive transport, the molecules transfer along the concentration gradient. Along the concentration gradient. Along the concentration gradient means from higher concentration. हायर कॉन्सेंट्रेशन से लोअर कॉन्सेंट्रेशन की तरफ ट्रांसफ़र होता है. इसका क्या मतलब है? दिस इज़ न्यू फॉर यू कि जो ट्रांसफ़र होता है मॉलिक्यूल्स का हायर कॉन्सेंट्रेशन से लोअर कॉन्सेंट्रेशन की तरफ होता है. लाइक दिस इज़ द सेल और अ कंटेनर वेयर मॉलिक्यूल्स आर हायर हेयर एंड हेयर दे आर लोअर. So the molecules will transfer from higher concentration to lower concentration. Like you can take the example of perfume. Perfume में जब हम एक तरफ spray करेंगे तो gas के molecules यहाँ पर ज़्यादा होंगे, ठीक है. कुछ time बाद वो पूरे room पर फैल जाएंगे. That means from higher concentration to lower concentration. Okay? Understood? From higher concentration to lower concentration, across the membrane, along the concentration gradient. Along the concentration gradient ka kya matlab hai? Higher concentration se lower concentration ki taraf movement hota hai aur isme energy ka use nahi ho raha hai. To wo kaun sa transport hai? Passive transport. Passive transport is the movement of molecules across the membrane along the concentration gradient from higher concentration to lower concentration without the use of energy. ठीक है, एनर्जी का यूज़ नहीं हो रहा है और मॉलिक्यूल्स कैसे ट्रांसफ़र हो रहे हैं? अलोंग द कॉन्सेंट्रेशन ग्रेडियंट. अलोंग द कॉन्सेंट्रेशन ग्रेडियंट मीन्स हायर से लोअर की तरफ. समझ आ गया सबको? अब नेक्स्ट है कि ये जो पैसिव ट्रांसपोर्ट है हमारा, ये भी जो है कितने टाइप्स का होता है? टू टाइप्स का होता है. पहला क्या है? सिंपल डिफ्यूजन.
First is simple diffusion and the second one is osmosis. ठीक है, सो फर्स्ट वी आर स्टडिंग अबाउट पैसिव ट्रांसपोर्ट. पहले मैंने आपको क्या बताया, टाइप्स ऑफ ट्रांसपोर्ट. टाइप ऑफ ट्रांसपोर्ट कितने टाइप्स के होते हैं, पैसिव और एक्टिव. पैसिव में एनर्जी का यूज़ नहीं होता है और एक्टिव में एनर्जी का यूज़ होता है. हम पैसिव के बारे में पढ़ रहे हैं. पैसिव भी कितने टाइप्स के होते हैं, दो टाइप्स के होते हैं, सिंपल डिफ्यूजन एंड ऑस्मोसिस. ओके, सो वी विल स्टडी अबाउट दीज टू फर्स्ट. ओके, नाउ फर्स्ट इज सिंपल डिफ्यूजन. अब सिंपल डिफ्यूजन क्या होता है, इट इज़ द मूवमेंट ऑफ सब्सटेंसेस फ्रॉम द रीजन ऑफ हायर कॉन्सेंट्रेशन टू लोअर कॉन्सेंट्रेशन. इसमें भी मॉलिक्यूल्स का मूवमेंट होता है और इसमें सब्सटेंसेस या मॉलिक्यूल्स कैसे मूव होते हैं, हायर कॉन्सेंट्रेशन से लोअर कॉन्सेंट्रेशन की तरफ मूव होते हैं. ठीक है, और ऑस्मोसिस में क्या होता है, इट इज़ द मूवमेंट ऑफ सब्सटेंसेस from high to low, from higher concentration to lower concentration, but किसके through होता है, through semi permeable membrane. का मतलब क्या है, मैंने आपको permeability समझाई थी ना, जैसे ये membrane है, यहाँ पर बहुत सारे मॉलिक्यूल्स हैं, अगर कोई भी मॉलिक्यूल यहाँ पे ट्रांसफ़र नहीं हो रहा है, दैट मीन्स इम्परमीएबल. यहाँ पर बहुत सारे मॉलिक्यूल्स हैं और कुछ मॉलिक्यूल्स का सिलेक्शन होकर वो यहाँ पर आ गए हैं, दैट मीन्स सिलेक्शन हो रहा है, दैट मीन्स सेमी परमीएबल और सेलेक्टिवली परमीएबल मेम्ब्रेन. ओके, ये बताया था ना. अब लास्ट क्या है, यहाँ पे बहुत सारे मॉलिक्यूल्स हैं और सारे ही यहाँ पर ट्रांसफ़र हो गए, तो ये कौन सा है, फ्रीली परमीएबल मेम्ब्रेन. ठीक है, तो ऑस्मोसिस और डिफ्यूजन में क्या डिफरेंस है, सिंपल डिफ्यूजन में भी मॉलिक्यूल्स हाई से लो की तरफ जा रहे हैं और ऑस्मोसिस में भी मूवमेंट हो रहा है सब्सटेंसेस का फ्रॉम द रीजन ऑफ हायर कॉन्सेंट्रेशन टू लोअर कॉन्सेंट्रेशन, बट इट इज़ थ्रू सेमी परमीएबल मेम्ब्रेन. यहाँ पे मॉलिक्यूल्स का सिलेक्शन होगा तभी वो ट्रांसफ़र हो पाएंगे, लेकिन सिंपल डिफ्यूजन में ऐसा कुछ नहीं है, सेमी परमीएबल मेम्ब्रेन इज़ नॉट बीइंग इन्वॉल्व्ड. द मूवमेंट ऑफ द सब्सटेंसेस इज़ फ्रॉम हायर कॉन्सेंट्रेशन टू लोअर कॉन्सेंट्रेशन. ओके, नाउ सेकेंड पॉइंट इन सिंपल डिफ्यूजन, इट इज़ एप्लीकेबल फॉर सॉलिड. सिंपल डिफ्यूजन किस किस में होता है, सॉलिड, लिक्विड एंड गैस. वेयर एज ऑस्मोसिस इज़ एप्लीकेबल फॉर लिक्विड्स ओनली. ओके, सिंपल डिफ्यूजन किस किस मीडियम में होगा, फॉर ऑल द मीडियम, सॉलिड, लिक्विड एंड गैस. वेयर एज ऑस्मोसिस इट इज़ एप्लीकेबल फॉर लिक्विड्स ओनली. थर्ड डिफरेंस कैन बी दैट आई हैव टोल्ड यू ऑलरेडी, that here there is no requirement of selectively permeable membrane or semi-permeable membrane. In osmosis, this process requires selectively permeable membrane. Now, number fourth, it depends on kinetic energy of molecules. Kinetic energy of molecules पे ये depend करता है, means how much energy the molecules need to move from higher to lower concentration. और ये किस पे depend करता है, it depends on presence of solutes. It depends on presence of solute, that is salts. ठीक है, it depends on presence of solute or salts. So till here what I taught you, that there types of transport means there are two types of transport, passive